व्हाट्सअप एवरीबॉडी, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो गाइस आज मैं जा रहा हूँ मेरा बाइक का पिछले का टायर चेंज कराने के लिए। तो थोड़ा ख़त्म ही हो गया। कल तो थोड़ा गिर गया बोल के दिक्कत हो गया यार, पैर में बहुत चोट आ गया मेरा इधर। कल तो मरते मरते बचा हूँ। तो इसमें ऑलरेडी 2-3 लीक है, पंचर है इसका। अभी वो बनाना नहीं, इसको चेंज ही करना है। सामने का बराबर है। सनसेट हो रहा है, लुक तो सही आ रहा है यार। कैमरे में आ रहा है क्या मालूम नहीं। और ये पूरा ख़त्म हो गया ये। अभी इसको करवाना पड़ेगा चेंज। तो चलो अभी जाते हैं फटाफट शॉप में, नया वाला लेकर उसके बाद लगाना पड़ेगा यार। उसके बाद दुकान भी खुलना है, बहुत काम है। ऐसे मैंने सुबह उठा तो बाइक जब निकाला घर से तभी देखा कि ख़त्म भाई, पंक्चर हो गए पूरा। पंक्चर मतलब पूरा फ्लैट होके पड़ा था टायर। फिर हवा देते तो कैसे तैसे करके अभी तक चला रहा हूँ। और बात है अभी मैंने लुकिंग ग्लास निकाल दिया, तो बताना यार लुक कैसा आ रहा है। लुकिंग ग्लास खोलने के बाद तो थोड़ा लुक अच्छा ही आता है। यहाँ पे जगह पे पूछा तो वहाँ पे बताया 1700-1800 का आएगा एमआरएफ का। चेक करो, क्या सही आ रहा है भाई लुक, क्या सही आ रहा है यार। चेक करो गाइस, तुम्हारा इनफील्ड जीटीए कर सकते हैं क्या? देखो इसका कमाल देखो भाई, खतरनाक है। इसका स्टेबिलिटी बहुत अच्छा है। मैंने तो 100 पे भी 100 स्पीड में भी छोड़ के रखा है, देखा है कुछ नहीं होता। ये देखो 1 से है, ये देखो 50 गया, खत्म, कुछ नहीं होता है ब्रो, ऐसा ही चलता है। ये आ गया हमारे इसका शोरूम। चलो अभी जाते हैं इधर। जाके पूछते कितना। আশি 100 আছে? 80-118 तो एक बार दिखा देता हूँ कौन सा। आज 108 কত দাম, কত আছে? দাম 1600 টাকা। 1600 টাকা ডিসকাউন্ট করে কত করবে? নিট ওর কমে আসবে না? क्या सीन है भाई। इधर पूछते इधर कितना बताता है? 80-115 118 80-118 কত? পেছনে 80-118। ऐसे ये वाला लगा लो, तो ये वाला मस्त रहेगा।
কোম্পানি লাগবে ঠিকই আছে। অ্যাপেলের কত বলছো? আর অ্যাপেলের কত? এমআরএফের কত? অ্যাপেলো 1500 টাকা। আর ইয়ে এমআরএফ? এমআরএফ কত? এমআরএফ 1700 টাকা স্ট্রিমান। আর সেট মিসলিন কত পড়বে? মিসলিন 2000। মিসলিন 2000, এমআরএফ 1700, অ্যাপেলো 1500। কোনটা ভালো? অ্যাপেলও ভালো হবে? সব থেকে ভালো হবে মিসলিন। ওই উপরে লাগানো রয়েছে বাহাতে ওইটা। এমআলটা? হ্যাঁ 2000। অ্যাপেলের মালটা কোথায়? অ্যাপেলের মালটা নেই এখানে। অ্যাপেলো আর সিরেটটা এই এমআরএফেরটা দেখো। अरे सही लग रहा है भाई, लेकिन 2000 का फटका एकदम। लो गाइस, चेक करो ये एपेलो वाला। एमआरएफ है? कम হবে না? इसलिए यार मुझसे नहीं गया यार, बहुत सही लग रहा है ये वाला। गाइस ले लिया यार, चेक करो, ये वाला लिया मुस्लिम का 2518। कैसे लूँ भाई इसको, कैसे लूँ? कंधे में लेना पड़ा भाई, इधर से लगा दूंगा यार, कौन लेके जाएगा? देखते इधर लगाता है क्या बाजू में। अबे लगा दो। नहीं लगाया भाई, ये कैसे लिया यार? लगा दिबा कौन? सही लग रहा है।
फ्रेश हो गए अभी, खत्म काम। तो लाइट वाइट जल गया यार आजू बाजू। फाइनल लुक भी कैसा आ रहा है भाई, अच्छा लग रहा है यार देखने के लिए। तो अभी अंकल को पैसा वैसा दे के चलते हैं, पैसा दे के चलते घर। हाँ ₹80 लिया भाई टायर लगाने का। चलो गाइस, तो आज का ब्लॉग इतना ही था बस। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। लेट हो गया भाई, चलो गाइस बाय बाय, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो पे।